दोस्तों नमस्कार। आज का हमारा वीडियो ऐसे व्यक्तियों के लिए है जिनके कानों में साई साई की आवाज़ लगातार चलती रहती है, उनके कानों की नस सूख जाती है। ऐसे व्यक्तियों के लिए हमारी कास्टिकम मेडिसिन सबसे अच्छी मेडिसिन है। कास्टिकम 30 का प्रयोग आपको लगातार 2-3 माह प्रयोग करना है। 3 माह प्रयोग करने से आपके कानों की जो सूखी हुई नस है वह ठीक हो जाएगी। इसका आपको लगातार 3 माह तक प्रयोग करना है। इसकी 5-5 बूंद दिन में 3 बार प्रयोग करनी है।